Question 81. Friction losses in pumping system is. Yeah, friction losses जो होता है pumping system में वो directly proportional to the square of flow. Option number C. Then 82 number. The effect of increasing the air gap in an induction motor will increases. Okay. क्या है इधर क्वेश्चन हमारा? The effect of increasing the air gap. Air gap हम increase करेंगे, then induction motor will increase magnetizing current. So number D. Then question 83. Installing larger diameter pipe in pumping system result in reduction in क्या होगा हमारा? किसमें reduction होगा? So number B. Dynamic So the installing the larger diameter of the pipe in the pumping system, hamara kisme that will be result in which the reduction hoga kisme reduction hoga for the dynamic head option number B. 84 number, the distinctions between fans and blower is based on. Okay, fan and blower ka क्लासिफिकेशंस हम क्लासिफिकेशंस नहीं तो हम डिस्टिंक्शंस बोल सकते हैं तो दैट विल बी बेस्ड ऑन व्होम ऑप्शन नंबर बी स्पेसिफिक रेशियो 85 द पावर फैक्टर ऑफ सिंक्रोनस मोटर क्या द पावर फैक्टर ऑफ अ सिंक्रोनस मोटर तो उसका आंसर क्या आएगा इट इंप्रूव्स विद इंक्रीजिंग इन एक्साइटेशन एंड मे इवन बिकम लीडिंग एट हाई एक्साइटेशन So, हमारा आंसर क्या आएगा ऑप्शन नंबर ए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 85 86 नंबर इंक्रीजिंग द इंपेलर डायमीटर इन पंप क्या डायमीटर इंपेलर का हम इंक्रीज करेंगे पंप में तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इंक्रीजिंग इंक्रीजेस द फ्लो फ्लो विल बी इंक्रीज 87 नंबर Shunt capacitors connection is normally adapted for. हम shunt connection जो use करते हैं system में वो क्यों use करते हैं? तो option number C, A and B. A that means what? किसके लिए हम use करते हैं shunt capacitor? The distribution voltage improvement, voltage को distribution side में हमें voltage improve करना है तब use कर सकते हैं. And second one for what? Power factor improvement करना है system का. So that time we have to use shunt capacitor connection. Now 88 number, a 50 HP motor with a full load efficiency of 90% was found to be operated at 25 kilowatt input. So the motor load is kya aega? This is our numerical based question. So you have to use the textbook. Textbook mein jo equations diya hua hai, uske basis pe hume calculations karna padega. Then after we got this answer, option number C, 60%. Now 89 number, which loss in a distribution transformer is predominant if the transformer is loaded at 75% of its rated capacity? So इधर हमारा आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर बी कॉपर लॉस. 90 number, which of the following cannot be controlled by automatic power factor controllers. Our question is kya hai? Which of the following cannot be controlled by automatic power factor controllers? So our answer kya aega? Option number A, kilowatt. Now 91 number. The parameter used in star labeling of air conditioner is. So एयर कंडीशन दैट मीन्स कि हमारी जो एसी होती है उसका जो स्टार लेबलिंग होता है सो उसका हमारा आंसर का विच पैरामीटर वी आर यूजिंग तो उसका आंसर क्या आएगा ऑप्शन नंबर बी ईईआर दैट मीन्स व्हाट उसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में आ सकता है ईईआर दैट मीन्स एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो दूसरा भी आ सकता है सीओपी दैट मीन्स व्हाट उसका फुल फॉर्म है कंफर्मिटी ऑफ प्रोडक्शन देन किलोवाट पर टीआर दैट मींस व्हाट किलोवाट पर टर्न रेटिंग देन ईपीआई का भी फुल फॉर्म आ सकता है एक्सटेंडेड
producer responsibility. Okay, so this is the full form of EPI. But इधर हमारे questions क्या है? The parameter used in star labeling of AC gates. हमारा answer क्या आएगा? Option number B, EER. Then 92 number. The star rating scheme of fluorescent tube light as per BEE standard and labeling scheme is based on. Okay, क्या बताया है हमारे इधर? Star rating of this scheme for whom? Fluorescent tube light as per the our standards BEE standards and labeling scheme is based on whom? Based on option number A, lumen per watt at different. Now 93 number, the purpose of intercooling in multi stage compressor is to. Kyun hum intercooling use karte hai in a multi stage compressor, wo kyun use karte hai? For reduce the work of compression. Option number B. 94 number, important question. The T5, T8 and T12 fluorescent tube light are categorized based on. So ye kya hai T5, T8, T12 jo normally hamare ghar pe jo tube light hoti hai jo uska jo diameter tube light hai to T5 that means what, T8 means what, T12 means what. So which is nothing but that is our diameter of tube light. So option number B. Now 95 number, ratio of lumen, we can say otherwise luminous flux emitted by a lamp to the produce to the power consumed that means what by the lamp is what, usko hum kya bolte hain. So that is considered as a luminous efficiency. So that is our option number B. Now over here EPI. EPI ka hamara full form kya ho jayega? Energy performance index, EPI. And over here ECBC. ECBC ka bhi full form they may ask. ECBC that means what? Energy conservation building code. So ECBC. So hamara 96 number ka questions kya hai? The energy performance index EPI of a building as per energy conservation building code, that means what, ECBC, and as a defined in the energy conservation act 2001 is kya aega hamara answer. Option number B, kilowatt hour per square meter. 97 number, in an electrical power system ट्रांसमिशन एफिशिएंसी इंक्रीज एज, हमारे जो पावर सिस्टम है उसमें हमें ट्रांसमिशन एफिशिएंसी जो है वो इंक्रीज कैसे होगी. ऑप्शन नंबर ए, फॉर द इंक्रीजिंग बोथ वोल्टेज एज वेल एज द पावर फैक्टर इंक्रीजेस. सो द वोल्टेज एज वेल एज पावर फैक्टर जो इंक्रीजेस होगा अकॉर्डिंग टू दैट हमारी ट्रांसमिशन एफिशियंसी ऑफ द सिस्टम दैट विल बी इम्प्रूव. ऑप्शन नंबर ए. नाउ what is the full form of CRI? CRI that means what? Color rendering index. They may ask CRI ka full form. Now 98 number, which of the following is not true with respect to CRI, color rendering index. So hamara answer kya aayega? Option number C. Option number C kya hai? Hamara LED lamps are having comparatively higher CRI than incandescent lamp. Now 99 number, which of the following power plants has the highest efficiency. So niche hame jo options diya hua hai usme se maximum efficiency kaun se power plant ki hai. So hamara answer rahega option number C, combined cycle gas turbine. Ye jo plant hamara jo power plant hai uski highest efficiency rahe. Option number C. Now 100 number, पावर फैक्टर इज हाईएस्ट इन द केस ऑफ. ये हमें जो ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से सबसे ज्यादा पावर फैक्टर किसका है. इन दिस केस किसका है? ऑप्शन नंबर डी, इनकंडेंसेंट लैंप. नाउ दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 101. अ 4-pole 50 हर्ट्ज इंडक्शन मोटर इज रनिंग एट 1470 आरपीएम. सो व्हाट इज द स्लीप वैल्यू?
स्लिप का हमारा इक्वेशन क्या होता है, स्लिप इज इक्वल टू एस इज इक्वल टू क्या आएगा, एन एस माइनस एन डिवाइड बाई एन एस। नाउ एज वी नो दैट एन एस दैट मीन्स व्हाट, सिंक्रोनस स्पीड, सिंक्रोनस स्पीड हमारी क्या होती है 1500। सो इफ वी आर कंसिडरिंग दैट 1500 माइनस हमारी रनिंग स्पीड, माइनस क्या आ जाएगा 1500 माइनस 1470 डिवाइड बाय ns, दैट मींस 1500। तो हम कैलकुलेट करेंगे, सो अकॉर्डिंग टू दैट वी ऑब्टेन दिस वैल्यू आंसर ऑप्शन नंबर बी 0.02। नाउ 102 नंबर, डिमांड साइड मैनेजमेंट हेल्प्स, डिमांड साइड मैनेजमेंट दैट हेल्प्स ऑप्शन नंबर डी ऑल ऑफ अबव। ओके, सो ऑप्शन नंबर ए क्या है हमारा, ऑल ऑफ अबव में क्या क्या आ जाता है, तो डिमांड साइड मैनेजमेंट हेल्प्स इन टू रिड्यूस द एनर्जी लॉसेस, ऑप्शन नंबर बी टू रिड्यूस द सिस्टम पीक डिमांड, एंड ऑप्शन नंबर सी टू प्रमोट द एनर्जी एफिशिएंसी अमंग द यूजर्स। सो ऑल ऑफ अबव हमारा आंसर आएगा। नाउ व्हिच इज नॉट यूज्ड फॉर स्पीड कंट्रोल, कौन सा ऐसा डिवाइस है वो हम स्पीड कंट्रोल के लिए हम यूज नहीं करते, तो उसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी सॉफ्ट स्टार्टर। नाउ 104, व्हेन कंपेयर टू द स्टैंडर्ड मोटर्स एनर्जी एफिशिएंट मोटर विल हैव, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है हमारा, क्या क्वेश्चंस में क्या हुआ है, एज कंपेयर टू द हमारा क्या है, व्हेन कंपेयर टू द स्टैंडर्ड मोटर्स एनर्जी एफिशिएंट मोटर विल हैव कौन कौन सा बेनिफिट रहेगा, तो हमारा जो बेनिफिट रहेगा एज कंपेयर टू द स्टैंडर्ड मोटर एनर्जी एफिशिएंट मोटर, दैट मींस उसका जो लॉसेस हम कंसीडरेशंस करते हैं, उसका परफॉर्मेंस रेशियो कंसीडरेशंस करते हैं, एनर्जी एफिशिएंट मोटर का जो है वो अच्छा रहता है एज कंपेयर टू हमारी नॉर्मल मोटर्स। ओके, सो इधर हमारा क्वेश्चंस में आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर डी ऑल ऑफ द अबव। तो हमारा आंसर में क्या आएगा, हायर स्लिप, देन बी नंबर क्या है हमारा, हायर स्टार्टिंग टॉर्क, एंड सी नंबर क्या है, लोअर नो लोड करंट। नाउ 105, थर्मल पावर प्लांट एफिशिएंसी इज लो ड्यू टू, हमारे जो थर्मल पावर प्लांट है उसकी एफिशिएंसी कम है, लो है, तो व्हाट आर द रीजंस, द रीजन इज ऑप्शन नंबर डी हायर हीट लॉस इन कंडेंसर, हमारी जो हीट का जो लॉसेस हो रहा है वो ज्यादा हो रहा है किसमें हो रहा है, कंडेंसर में, कंडेंसर में हमारे हीट का लॉस ज्यादा हो रहा है, बिकॉज ऑफ दैट रीजन हमारा जो थर्मल पावर प्लांट है उसकी एफिशिएंसी लो है। 106, अमंग द फॉलोइंग ब्लैंक हैज हाईएस्ट डिजाइन एफिशिएंसी, सबसे हाईएस्ट डिजाइन एफिशिएंसी किसकी है, तो वो हमारा ऑप्शन नंबर बी आएगा, पावर ट्रांसफार्मर, पावर ट्रांसफार्मर जो है हमारा इलेक्ट्रिकल डिवाइस उसकी हाईएस्ट एफिशिएंसी है, तो दैट इज ऑप्शन नंबर बी पावर ट्रांसफार्मर। 107, टेक्निकल लॉस इन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कैन बी रिड्यूस बाय, क्या करना है हमें, टेक्निकल लॉसेस हमें रिड्यूस करना है फॉर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सो वो दैट विल बी रिड्यूस बाय whom, ऑप्शन नंबर ए टू मेंटेनिंग लो एच टी बाई एल टी रेशियो। नाउ 108, रेटिंग ऑफ पावर फैक्टर करेक्शन पी एफ करेक्शन कैपेसिटर फॉर इंडक्शन मोटर टर्मिनल शुड बी, ओके, सो उसका रेटिंग क्या होता है, फॉर द रेटिंग ऑफ पावर फैक्टर करेक्शन कैपेसिटर फॉर इंडक्शन मोटर, सो हमारा आंसर क्या आएगा, इट शुड बी ऑप्शन नंबर ए 100% KVAR ऑफ द इंडक्शन मोटर।